जिन लोगों को कफ ज़्यादा रहती है, कफ ज़्यादा बनती है, छाती में जमा रहती है, गले में अटक जाती है, दवाइयाँ कर रहे हैं, फिर भी ठीक नहीं हो रहा। एक तो ठंडी चीज़ें बंद कर दो, दूसरा लिंग मुद्रा का अभ्यास सुबह खाली पेट 10 मिनट करें। करना क्या होता है, इस प्रकार अंगूठे को इन उंगलियों में पकड़ें और अंगूठे को सीधा रखकर नाभि के पास रखकर बैठ जाएं। लंबे गहरे श्वास लें, ध्यान अपने गुरु या अपने आराध्य पर लगा लें, किसी मंत्र का जाप कर लें अपने धर्म अनुसार। जो भी आपके धर्म में कोई मंत्र है जिससे आपका ध्यान लगता हो, कर लें और आपकी ये कफ की समस्या कुछ ही दिनों में खत्म हो जाएगी। आप अपने आप को तरोताजा और तंदुरुस्त पाओ।